अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अम्मद फ्रॉम AA कैटल इन्फॉर्मेशन। सो आज आए मैं अल्फ़ा कैटल फार्म। शौक़ वालों की कदर शौकीन ही जाने। जिनका स्लोगन ही इतना अच्छा है तो आप लोग सोच सकते हैं कि जानवर कितने खूबसूरत और हेल्दी होंगे। बाकी लोकेशन की वीडियो जो है लोग पूछते हैं, वो एंड में मैं इस पर शेयर करूँगा। एंड में आप लोग देख सकते हैं जाके, पूरी लोकेशन की वीडियो है। अभी चलेंगे इंशाल्लाह ट्रेजर की तरफ। ट्रेजर पहले आप देख लें, इसके बाद फिर इंशाल्लाह फुल डिटेल वीडियो स्टार्ट होगी। तो वीडियो जो है स्टार्ट हो चुकी है माशाल्लाह से। और आप कलेक्शन देख लें पहले। पूरी कलेक्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ ओवरव्यू एक तरीके से, कि कितने जानवर हैं यहाँ पे और किस किस तरीके के जानवर हैं। सारा ओवरव्यू आपको मैं दिखा रहा हूँ। इसके बाद मैं अपनी पसंद से कोई भी सिलेक्टेड जानवर इंशाल्लाह निकालूंगा, क्योंकि पूरा कवर करना बहुत मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन है। अच्छे खासे जानवर हैं माशाल्लाह इनके पास। तो उसके बाद मैं कलेक्शन निकालूँगा अच्छी जो भी कलेक्शन है। तो अभी आप पूरे जानवर देखें इंशाल्लाह। इसके बाद फिर वन बाय वन इंशाल्लाह बेहतरीन जानवर आपको दिखाएँगे। तो सबसे पहला बछड़ा माशाल्लाह सुल्तान नाम का है माशाल्लाह से, और बहुत फेमस बछड़ा है ये अल्फ़ा कैटल फार्म का। और इसका आप देख सकते हैं कमर वगैरह, क्या ज़बरदस्त कमर है इसके, बनाओ बहुत माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। बाकी सीना आप चेक करें माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है माशाल्लाह। बहुत ज़्यादा अल्फ़ा का मोस्ट फेमस बछड़ा है ये, और सुल्तान इसका नाम है माशाल्लाह, जो सूट कर रहा है इसके ऊपर। बाकी आप दौड़ते हुए देख सकते हैं माशाल्लाह। सिलोमों के अंदर बहुत बेहतरीन है, बहुत बेहतरीन बना हुआ है इसका माशाल्लाह से। और जैसे खिलाई प्लान की है भी बहुत ज़बरदस्त, जैसे कि अभी भी ये तेल वगैरह मक्खन वगैरह माशाल्लाह से देते हैं जानवरों को। इस तरीके से जब भी माशाल्लाह इसका जो बनाव है वो बहुत ज़बरदस्त है। दूसरी मैंने जोड़ी मंगवाई है, एक सुल्तान है और एक रानी, जो कि रानी इनकी बहुत ज़्यादा फेमस बछड़ी है माशाल्लाह से, और बहुत ज़बरदस्त है माशाल्लाह। और इसकी ख़ासियत ये है कि ये बता रहे थे भाई के ये इसी वजह से इसका रानी नाम पड़ा है, क्योंकि ये दूध वगैरह जब पिलाते हैं दूसरे जानवरों को नॉर्मली पी लेते हैं। अगर इसके दूध की बाल्टी के अंदर पीती है पहली बात तो, अगर उसमें हल्का फुल्का भी कचरा होगा ना तो माशाल्लाह से ये छोड़ देती है दूध को। तो इस वजह से इसका नाम रानी है, मतलब फेमस है माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त। तो माशाल्लाह सीना वगैरह इसका बहुत ज़बरदस्त बछिया का माशाल्लाह आप देख सकते हैं। चलने फिरने में माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त गुलाई में बछिया है माशाल्लाह से ये। तीसरा बछड़ा है जिसका नाम है रुस्तम, बहुत भरम वाला नाम है माशाल्लाह से बहुत। और भरम भी एक फेस पे इसका ऐसा है कि बस क्या बताऊँ मैं आपको। बहुत ज़बरदस्त बछड़ा है माशाल्लाह। सीने वीने के अंदर बहुत अच्छा बना हुआ बछड़ा है माशाल्लाह। सीना आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, और काफ़ी हैवी बछड़ा है माशाल्लाह से ये।
माशाल्लाह से। अब बछड़ा जो मैंने निकलवाया है वो निकलवाया है मिस्टर अल्फ़ा, क्योंकि इसका नाम अल्फ़ा है, क्योंकि ये नहीं पता मिस्टर अल्फ़ा क्यों पड़ा इसका नाम। बाकी माशाल्लाह नोज़ वगैरह के अंदर बहुत ज़बरदस्त पिंक नोज़ के अंदर काफ़ी अच्छा है, मगर इसको हमने दौड़ाने की कोशिश करी थी, ये दौड़ नहीं रहा था सही से, क्योंकि काफ़ी हैवी जानवर है माशाल्लाह से और बड़ा मूडी है ये। तो जितना भी शॉट बना है इसका मैंने बनाया है। तो बछड़ा मैंने निकलवाया वो निकलवाया ब्लैक एंड वाइट कलर में माशाल्लाह, ब्लैक टाइप का है, पिंक नोज़ के अंदर, बट ये सोल्ड हो चुका है कुछ टाइम पहले ही, मगर माशाल्लाह खूबसूरती के अंदर माशाल्लाह बहुत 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 ज़बरदस्त है माशाल्लाह से। तो इसका इस वजह से मैंने शॉट नहीं लिए क्योंकि ये सेल हो चुका है। बाकी खूबसूरती दिखाने के लिए मैंने वीडियो ऐड करी है इसके अंदर इस बछड़े की। बछड़ा जो मैंने निकलवाया माशाल्लाह से ये भी इनके कैटल फार्म से सेल हो चुका है और ये भी इनके पास ही बंधा हुआ है, मगर माशाल्लाह इनकी पलाई देखने के लिए मैंने ये इसका शॉट वगैरह बनाया था, क्योंकि पलाई आप चेक कर सकते हैं कितनी ज़बरदस्त है, कितना गोल बछड़ा है माशाल्लाह से, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, सीना वीना बहुत अच्छा है। बट ये थोड़ा विलायती टाइप का है, क्योंकि इसकी कोहान जो होती है हम जिसे कहते हैं, तो उसे वो पूरी बनी हुई नहीं है, तो इस वजह से थोड़ा विलायती टाइप का आता है, मगर माशाल्लाह बनाव के अंदर और बहुत ज़बरदस्त है माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। मैंने निकलवाई 2 बच्चियाँ माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त हैं। पहली बच्ची आप देखें जिसका नाम जूही है, कमर वगैरह आप देखें माशाल्लाह, नोज़ में पिंक है ये माशाल्लाह, सीना वगैरह बहुत ज़बरदस्त है और बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरी बछड़ी है माशाल्लाह, और दौड़ वौड़ में माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, स्लोमो आप चेक कर सकते हैं साथ साथ। बाकी माशाल्लाह दूसरी बछिया जो इसके साथ वो है खजली, नाम इसका खजली है और इस वजह से खजली रखा, आई थिंक इसकी आंखों पे चश्मा है। बाकी इसकी कमर बनाओ आप सब देख सकते हैं माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बनाओ के अंदर बछिया और माशाल्लाह खूबसूरती तो ऐसी है कि अल्लाह नज़र बस से बचाए, और बहुत ज़बरदस्त बछिया माशाल्लाह। मुझे बहुत पर्सनली बहुत पसंद आई ये बछिया माशाल्लाह, दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मुझे, इस वजह से मैंने दोनों की जोड़ी भी निकलवाई थी माशाल्लाह। दौड़ते हुए आप देख सकते हैं खजली को, और दूसरी बछिया जो है माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है माशाल्लाह। ये बछड़ी जो है वो है किट कैट नाम है इसका माशाल्लाह से। इसके मैं शॉट नहीं ले सका क्योंकि थोड़ी एग्रेसिव हो रही थी उस टाइम पे ये, बाकी माशाल्लाह मैंने इसका सिनेमैटिक शॉट लिया है। तो बहुत ज़्यादा ही ज़बरदस्त बछिया माशाल्लाह, बहुत हेल्दी, बहुत हैवी माशाल्लाह, और अलग ही यूनिक कलर है इसका माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त बछिया माशाल्लाह। इसके बाद 2 नुकरे मैं आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, बेहतरीन बछियाँ हैं, दोनों बछियाँ दोनों नुकरी के अंदर है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। मैंने इनकी नॉर्मली वीडियो बनाई है, मगर आप देखें खूबसूरती बहुत ज़्यादा है, प्रिंट बहुत ज़्यादा माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट है, और ऐसी बछियाँ कम दिखती हैं माशाल्लाह से। अल्फ़ा का आखिरी बछड़ा जो मैंने निकलवाया अपनी कलेक्शन में से, तो ये है बेहतरीन बछड़ा माशाल्लाह, बेहतरीन बनाव के अंदर है और ब्लैक कलर ये लग रहा है, मगर ये हल्का सा ब्राउनिश कलर है माशाल्लाह। बात कर लेते हैं लोकेशन की। तो लोकेशन की जो बात है, अगर आप मलीर से आ रहे हैं, मलीर कैंट की तरफ से, तो आप सीधा आएंगे, यू टर्न आगे के बन होते हैं, अलबीब वाली आपको रोड पे आना है, तो आपको ओवरफ्लाई जो है आपको, तो ये लोहे वाला है, बाइक से भी जा सकती है, कार वगैरह, और आगे आपको जाके यू टर्न लेना पड़ेगा। कार वगैरह से आप नहीं जा सकते ऊपर से, सिर्फ बाइक जाती है ऊपर से, तो आप बाइक से उतरेंगे, फिर उसका आपको सीधा जाना है, बिल्कुल सीधा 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 आपको जाते रहना है। उसके आगे आपको देखा रोड पर, अगर आप सीधे सीधे जाएंगे तो टूल प्लाज़ा पे आपको क्रॉस करना है, उसके आगे आप जाना है आपको, फिर सीधा कुछ टाइम जाना है आपको, काफ़ी दूर है, अगर आप मगर रास्ता आप देख लें समझ लें तो आपको समझ आ जाएगा, तो फिर आपको थोड़ा और आगे जाना है। इसके आगे आपको दिखेगा एक्वाफिना की कंपनी का टैग भी दिखेगा आपको, बाहर से बोर्ड भी लगा हुआ है बहुत बड़ा, तो उससे भी आपको आगे जाना है। उसके आगे आपको मिलेगा पीओसो पेट्रोल पंप, एक्वाफिना कंपनी के आगे पीओसो पेट्रोल पंप के बराबर में एक रोड जा रहा है अंदर के साइड, आप वहाँ घुसेंगे तो आपको सामने से कैटल फार्म से दिखना शुरू हो जाएंगे। जमीन मेमन सोसाइटी मेन जो है वो यहीं से शुरू होता है,
तो आप देख लें शॉप्स वगैरह भी आ गई हैं और सारे बोर्ड वगैरह साइन बोर्ड वगैरह कैटल फार्म के लगे हुए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइन से आप जाएंगे सीधे आपको जाना है, घबराने की बात नहीं है। आपको अगर वीडियो से जाएंगे मेरी देखते हो तो डायरेक्ट आप पहुँचेंगे अल्फ़ा कैटल फार्म की तरफ ही। बाकी मैं आगे और अभी आपको सीधा जाना है। आपको यहाँ से सीधे जाने के बाद मैं आपको थोड़े शॉट दिखा रहा हूँ साइड के, जैसे आपको समझ लें, आप निशानियाँ दिखा रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए। तो आगे आप जाएंगे तो आपको टेंट दिखेगा, जैसे सुराग बोर्ड मंडी में लगे होते हैं टेंट वगैरह, वैसे आपको देगा। वहाँ से आप सीधा आपको आना है। उसके बाद आपको एक ग्रीन नुमा गेट दिखेगा बड़ा, किंग कैटल फार्म का नेम भी लिखा है वहाँ पे। तो वहाँ से आपको अंदर ले लेना। फिर आप आगे जाएंगे तो आपको SJ करके नाम से एक टैग दिखेगा आगे रोड पे, तो उससे आपको टर्न होना है बस। वहाँ पे सामने आपको अल्फ़ा का बोर्ड दिख जाएगा।